Hello and welcome to MechZone. In the previous lecture, we have started off with the section of material science and we have been studying about the properties of materials and we have also studied about the different types of materials. And in this particular lecture, we shall be studying about the different types of cells, cell parameters, and we shall also be discussing about the important topics like crystal imperfections. And in those imperfections, we shall be studying about the line effects, the point defects, the edge dislocation, the screw dislocation, and all the types of imperfections which are possible in case of a crystal. So before starting this lecture, I would simply like to request you that if you have not subscribed to our channel yet, kindly do so by hitting the subscription button. Also follow us on the platform of Unacademy. Our courses are also available on the platform of Unacademy, and we have uploaded about 2 courses on fluid mechanics. We are running parallelly on both the platforms, that is on YouTube and that is on the platform of Unacademy. So on the platform of Unacademy, you will find many such courses which will be very useful for you, especially for those who are preparing for GATE, ESE, SSC, JEE, PSUs and other technical examinations. So let us start with this lecture. So here I have given the link. You can directly click on the link and follow me on the platform of Unacademy. So in the previous lessons, we have already studied about the materials and their properties, and we have studied the different properties, how they were affected by external stimuli and all that. And in this particular lesson, the first topic that we have to study is the unit cell. Now, a unit cell is defined as the smallest representative of the group of atoms which are repeated. That means there is a periodic repetition in the space in all the crystallographic direction, that is the x direction, the y direction and the z direction, for infinite number of times, results in the development of a crystal lattice. So it is actually the building block of the crystalline structure. So a unit cell is a very simply defined element which has been represented here in this slide. That means if we are going to repeat the elements infinitely within a particular crystallographic direction, then we are going to obtain the crystal lattice. Now we will discuss about the characteristics of the cells. Now first we will discuss about the atoms in a cell. How many atoms are there in a cell? So the formula which gives you the number of atoms would be N interior, where N is actually the number of atoms, plus N face, that is number of atoms in the face divided by 2, plus number of atoms in the corner divided by 8. Second is the coordination number. Coordination number का मतलब होता है कि कोई एक particular atom अपने nearest neighboring atom से कितना pass में है, या it is defined as the number of equidistant nearest neighboring atoms of an atom in a unit cell. मतलब एक atom कितने neighboring atom से सबसे करीब है, that is called as the coordination number. Next we have the atomic packing factor. The atomic packing factor is also called as the packing efficiency. ये cubic के लिए अलग होगी, body centered cubic के लिए अलग होगी, face centered cubic के लिए अलग होती है. It is defined as the sum of the sphere volumes of all the atoms within a unit cell divided by the unit cell volume. तो सारे spheres की volume को total कर देंगे divided by the volume of the unit cell will give you the atomic packing factor. Next we have the density. If N is the number of atoms such that they are having the atomic weight Z associated in each unit cell having a cell volume, the cell volume has been given as VC, then the density has been given as NZ upon VC into NA, where NA is the Avogadro's number. Avogadro's number is simply 6.023 into 10 to the power 23. So this formula is quite important because numericals can be asked based on this formula and we have to remember this. Okay, so all you have to do is you simply have to remember the formula so that if the numericals are directly asked, you will be able to solve them. Next we have the crystal lattice. Now the crystal lattice is defined as the 3D network of the lines in space. It is also called as the line lattice. Okay, so here we have defined the space lattice, the primitive lattice and the lattice parameters. So space lattice is something which we are observing in the space, that is the 3D network of the points which is observed in the space. Primitive lattice, it is a simple cubic unit cell which is having the atoms present only at the 8 corners of the cube. Lattice parameters are actually, we have discussed in the previous lecture, that they are defined as the distance between the centers of the neighboring corner
atoms. So this was all about the basics of cell. Now this is a very very important slide, and you must make a note out of it that we have been given characteristics in one column for body centered cubic, face centered cubic and hexagonal closed packing. We have compared all these three crystal structures with respect to their A to R relation. We have also compared them with respect to the coordination number and with respect to the atomic packing factor. However, for the simple cubic, the atomic packing factor is 0.52. Okay, and relation would be A is equals to R in तो सिंपल क्यूबिक के केस में A इज इक्वल्स टू 2R हो जाता है, ठीक है. बॉडी सेंटर्ड के केस में A इज इक्वल्स टू 4R बाय रूट 3. फेस सेंटर्ड क्यूबिक में A इज इक्वल्स टू 4R बाय रूट 2. एंड हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग के लिए हमें ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती, इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा नहीं है, ठीक है. तो एवरेज नंबर ऑफ एटम्स दैट इज कोऑर्डिनेशन नंबर 8, 12, 12, आप इस तरीके से याद रखें. ये टेबल एक्चुअली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस टेबल में से कई सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं. एटॉमिक पैकिंग फैक्टर 0.68, 0.74, 0.74 होता है. ये है आपका बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक का स्ट्रक्चर, जहाँ पे आपकी बॉडी के सेंटर पर एक एटम होगा और कॉर्नर्स पर एटम्स प्रेजेंट होंगे. फेस सेंटर्ड में हर फेस के सेंटर पर प्रेजेंट होगा अलॉन्ग विथ बॉडी सेंटर पे होगा और प्लस आपके कॉर्नर्स पर तो होगा ही. और सिमिलरली आपका स्ट्रक्चर हो जाएगा हेक्सागोनल क्लोज्ड पैकिंग के लिए भी. नाउ वी विल टॉक अबाउट द क्रिस्टल इम्परफेक्शंस. क्रिस्टल इम्परफेक्शंस का मतलब है जब हमारा क्रिस्टल का ओरिजिनेशन हुआ, उसके ओरिजिनेशन के टाइम पर ही कोई ना कोई उसमें डिफेक्ट आ गया. अब कई सारे डिफरेंट टाइप्स के डिफेक्ट्स हो सकते हैं और बहुत सारे पैरामीटर्स हैं जो इन इम्परफेक्शंस एंड डिफेक्ट्स को मॉनिटर करेंगे. तो किसी भी मटेरियल का जो बिहेवियर है वो उसकी प्रॉपर्टीज से गवर्न होता है, और उसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं दे आर द डायरेक्ट आउटकम्स ऑफ द नेचर ऑफ द एटॉमिक बॉन्ड विच इज़ प्रेजेंट इन द क्रिस्टल्स एंड लैटिस डिफेक्ट्स. माइक्रोस्ट्रक्चर एंड मैक्रोस्ट्रक्चर उसका जो भी होगा उसकी वजह से उसमें क्रिस्टल इम्परफेक्शंस आ सकते हैं. सम ऑफ द प्रॉपर्टीज ऑफ मटीरियल्स, फॉर एग्जाम्पल उसकी डेंसिटी हो गई, इलास्टिक मॉडुलाई, स्पेसिफिक हीट, थर्मल एक्सपेंशन ऑफ कोफिशेंट एक्सेट्रा कैन बी अंडरस्टूड ऑन द बेसिस ऑफ अरेंजमेंट ऑफ एटम्स. अब जैसा कि हमें पता है कि इन केस ऑफ सॉलिड्स द मॉलिक्यूल्स आर अरेंज्ड वेरी क्लोज टू ईच अदर. गैसेज में ये मॉलिकुलर डिस्टेंस बहुत ज़्यादा हो जाता है. लिक्विड्स में जो मॉलिकुलर डिस्टेंस है वो हमारा सॉलिड्स से तो कम होगा, लेकिन सॉरी सॉलिड से ज़्यादा होगा और गैसेज से कम हो जाता है. रियल क्रिस्टलाइन मटीरियल्स आर रेयरली परफेक्ट इन एटॉमिक अरेंजमेंट. तो क्योंकि आपको पता है जो हमारे रियल क्रिस्टलाइन मटेरियल्स हैं बहुत रेयर होते हैं कि उसमें एटॉमिक अरेंजमेंट हमारा काफ़ी परफेक्ट मिल सके. और मैकेनिकल या थर्मल लोडिंग के केस में सारे जो सॉलिड्स होंगे वो अपनी शेप को रीशेप कर लेंगे, मतलब उनकी शेप चेंज हो जाएगी और वो वापस से अपनी रीशेप आ सकते हैं. लेकिन ऐसा होगा क्या? ऐसा होने से उनके जो क्रिस्टल्स हैं उसमें कुछ ना कुछ इम्परफेक्शन रह जाएगा. दैट मीन्स अगर उनकी शेप चेंज हो गई, शेप चेंज होने के बाद जब वापस वो अपनी इनिशियल शेप में आएंगे तो डेफिनेट सी बात है उनके क्रिस्टल्स में कुछ ना कुछ इम्परफेक्शन का पॉइंट रह जाएगा. लैटिस डिफेक्ट्स आर डिसरप्टेड रीजन्स इन अ वॉल्यूम ऑफ द लैटिस एंड आर कैरेक्टराइज्ड बाय ज्योमेट्री. सो जो भी हमें क्रिस्टल इम्परफेक्शन पढ़ना है वो हमें विद रिस्पेक्ट टू ज्योमेट्री के रिस्पेक्ट में पढ़ेंगे. तो सबसे पहले जो डिफेक्ट हम पढ़ेंगे दैट इज पॉइंट डिफेक्ट, मतलब किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर अगर ऐसा डिफेक्ट आ रहा है दैट विल बी कॉल्ड एज अ पॉइंट डिफेक्ट, ठीक है. रीजन की बात नहीं करेंगे हम यहाँ पर, सिर्फ एक पर्टिकुलर पॉइंट से हम लोग मतलब रखेंगे. द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द पॉइंट डिफेक्ट्स आर डिफरेंट इन एलिमेंट्री क्रिस्टल्स एंड कंपाउंड क्रिस्टल्स, देयरफॉर आर स्टडीड सेपरेटली. तो एलिमेंट्री क्रिस्टल्स की बात करें या कंपाउंड क्रिस्टल्स की बात करें, दोनों में ही हमारे पॉइंट डिफेक्ट्स का जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वो अलग अलग रहेगा, इसलिए हम दोनों को अलग अलग स्टडी करते हैं. तो मेनली तीन टाइप के पॉइंट डिफेक्ट्स होते हैं. फर्स्ट इज द वेकेंसी, सेकेंड इज द फ्रेंकल, थर्ड इज द शॉटकी डिफेक्ट. तो वैकेंसी डिफेक्ट की अगर हम बात करें तो वैकेंसी का मतलब है कहीं कोई एटम हमारा मिसिंग हो गया, या हमारा एटम कहीं एक किसी पर्टिकुलर पॉइंट से वैकेंट वैकेंसी क्रिएट करके चला जाएगा. अ मिसिंग एटम फ्रॉम अ नॉर्मल लैटिस साइट इन अ क्रिस्टल इज कॉल्ड वैकेंसी. दीज वैकेंसीज आर यूजुअली क्रिएटेड ड्यूरिंग द सॉलिडिफिकेशन एंड कैन ऑल्सो बी जनरेटेड बाई हीटिंग और इरेडिएटिंग अ मटीरियल. तो कोई जगह खाली रह गई सॉलिडिफिकेशन के टाइम पर,
तो उसको हम पर्टिकुलरली बोल देंगे इट इज़ अ वेकेंसी डिफेक्ट। वेर एज अगर हम फ्रेंकल्स डिफेक्ट की बात करें तो फ्रेंकल डिफेक्ट में क्या होता है, ये पर्टिकुलरली आयंस के लिए देखा गया कि अपनी रेगुलर पोजिशन को छोड़ के वो कोई एक इंटरस्टीशियल पोजिशन को, एक इंटरमीडिएट पोजिशन को वो ऑक्यूपाई कर लेगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर। तो ऐसे डिफेक्ट को हम लोग कहते हैं कि फ्रेंकल डिफेक्ट। वेरस शॉटकी डिफेक्ट में क्या होता है, इसमें अ पेयर ऑफ कैटायन एंड वन एनायन कैन बी मिसिंग फ्रॉम द आयनिक क्रिस्टल्स। आयनिक क्रिस्टल में से किसी एक आयन और कैटायन का पेयर जब मिसिंग हो जाएगा विदाउट वायलेटिंग द कंडीशन ऑफ चेंज न्यूट्रैलिटी, मतलब उसकी चार्ज की न्यूट्रैलिटी को वायलेट नहीं करना है, और ऐसा अगर होता है, ऐसा अगर कोई इफेक्ट हमारा जनरेट हो रहा है, देन इट विल बी कॉल्ड एज द शॉटकी डिफेक्ट। ओके, द पेयर ऑफ वेकेंट साइड्स दस फॉर्म इज कॉल्ड एज द शॉटकी डिफेक्ट। तो ये हमारा शॉटकी डिफेक्ट में आ जाएगा। यहाँ आपको फ्रेंकल डिफेक्ट और शॉटकी डिफेक्ट दिखाया गया। शॉटकी में क्या किया, एक कैटायन और एक एनायन यहाँ से मिसिंग हो गया, और फ्रेंकल डिफेक्ट में किसी एक आयन ने अपनी इंटरस्टीशियल पोजिशन पर जाके ऑक्यूपाई कर लिया। तो दिस इज द फ्रेंकल डिफेक्ट एंड दिस इज द शॉटकी डिफेक्ट। सो विद दिस वी कम टू द एंड ऑफ दिस पर्टिकुलर लेक्चर। वी होप दैट यू हैव डेफिनेटली गेन्ड समथिंग आउट ऑफ दिस लेक्चर एंड यू विल डेफिनेटली सब्सक्राइब टू आवर चैनल मेगजोन एंड ऑल्सो फॉलो अस ऑन द प्लेटफॉर्म ऑफ अनअकैडमी। सो विद दिस वी कम टू द एंड। सब्सक्राइब, स्टडी एंड सक्सीड एंड प्रिपेयर विद अस फॉर द वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस। ऑल्सो विजिट आवर वेबसाइट www.megzone.co.in फॉर वेरियस इन्फॉर्मेशन एंड फॉर बाइंग आवर स्टडी material. Thank you so much.